took this initiative, because obviously a lot of casting directors were in question. In fact, I myself have been one casting director, other than Sajid Khan, I named Vicky Sirhana also. And I'm really happy that at least these people are taking some steps. They have made an association now, and I can see some changes coming. And I would still, want to give this message to all the girls who are not speaking, please come up, please speak out, share your stories, because this is the right time to talk, and definitely there will be changes, the actions will be taken. Whoever did wrong with you, they must be punished. It's not fault, it's their fault. So please come up and speak. I'll give it to you again in a brief that Sajid is calling me himself to his house, and he's a Simran that I'm casting for Himmatwala, and you come and meet me in the office. And when I reached that place, I came to know that it's his house, and he was on the treadmill in shorts and sandals, which was unprofessional for me, because I was considering it to be an office first, and second, if not office, then at least he should be in like some better attire. And then the moment I entered, he was trying to show me that he's too comfortable with me, like asking me how my body dekha kaisa lag raha hai. And then after asking me a few questions about my experience, he asked me to strip. I also asked him, listen, you were dating such a pretty girl, he was dating Jacqueline at that time, and I saw a photo of him and Jacqueline hugging each other in the same room. So I asked him, why are you doing this? He said, yeah, but as a director, I have all the rights to see your body. I mean, I have to see my actress naked if I want to work with them. And it was making me so uncomfortable. I was almost frozen. And he came ahead and he pulled down my neck and he said, show me your cleavage. And that's when I lost it. I started shouting and yelling at him. And then he said, dheere bol, meri mamma hai dusre kamre mein. तो मैं फिर चिल्लाई, मैंने कहा आपकी मम्मा है दूसरे कमरे में, आपको शर्म नहीं आ रही, आप ऐसी मतलब आप कैसे लड़कियों को घर पर बुला के ऐसी बातें कर रहे हो? देन द बिहेवियर आई थिंक दिस मैन ही इज नॉट इवन अशेम्ड, इवन देन ही वॉज नॉट अशेम्ड. आई लेफ्ट फ्रॉम दैट प्लेस, आई टोल्ड हिम नॉट टू कॉल मी अगैन, आई सेड आई एम डिलीटिंग योर नंबर, बट आई थिंक आफ्टर अ फ्यू आवर्स ही कॉल्ड मी अगैन, एंड बिकॉज द नंबर वॉज डिलीटेड, आई सेड या हूँ, ही सेड साजिद तूने नंबर डिलीट कर दिया, देख अगर हमको एक दूसरे के साथ काम करना है तो हमें एक दूसरे को और जानना बहुत ज़रूरी है, हमें फिर से मिलना चाहिए. एंड देन आई शाउटेड एट हिम अगेन, आई सेड डोंट कॉल मी एवर अगेन. बट ऑफ कोर्स दीज थिंग्स आर दिस हैपनिंग व्हेन यू गो ऑन यू आई फ्रॉम द जो फाइट में आता है अगेन स्टार्टिंग जो इसी आगे जो मूव हुई थी इस टाइम पे नहीं हैपनिंग एवरीवेयर बट समथिंग इज द ओनली थिंग इज या ओनली पर्सन हु इज विलिंग टू गिव. सी आई जस्ट वांट टू से the actions will be taken. I am not just giving media time, but I am doing what, when, how I would not like to share for now. So eventually, you'll know. No, see, I'm not bothered about work. Even now, I'm not bothered about work. That's why I'm sharing my story. I don't care if they won't give me work. I started speaking even then when I was sharing my story, and I know a lot of people who are close to Sajid also. But when I shared my story, they said, there's no point. Even if you'll talk, nobody will listen to you. Now, because of this movement, at least people are listening. At least we are getting support. So, even now, you know, after sharing my story, there is, you know, some amount of fear in me and, you know, other girls also, that what might happen, what will he do, how will he react. But
I think it's time that we fight together, because I'm getting support from the whole nation, and I'm so happy that the film industry is also supporting, the media is supporting, the casting directors are supporting. So that's why I'm able to talk now. I'm doing everything. I'm doing everything. This is not any sexual assault which happened with me. It's just a mental harassment kind of thing. I don't even know whether it will come in Me Too or not. So last year I auditioned for a commercial at Shikha Pradeep's studio in Ramnagar. Before that I already did a commercial with her. So when I auditioned, after 2-3 days, a production house message that I am shortlisted for the ad. So I asked the casting director Shikha whether आपने मेरे को बताया नहीं अभी तक, बिकॉज यू नो इट इज़ योर जॉब टू टेल मी. शी वाज़ लाइक कि तू बजट के लिए बहुत आनाकानी करता, तो मैंने तेरा नाम हटवा दिया. मैं कहा दैट इज़ नॉट योर जॉब टू डू, आप नहीं कर सकते हो. शी वाज़ लाइक मैं मजाक कर रही थी, तू है वहाँ पे एंड ये बजट है. मैं कहा यू हैव टू आस्क मी एट वॉट बजट आई विल बी डूइंग, यू कैनॉट टेल मी एंड यू कॉन्ट फोर्स मी टू डू एट द सेम बजट. शी वाज़ लाइक देख तूने काम करना है तो कर, यही बजट मिलेगा. अगर तू नहीं बोलेगा इस बजट पे तो आज के बाद मैं कभी नहीं बुलाऊंगी और तेरे को मैं ब्लॉक कर दूंगी. मैंने प्रोडक्शन हाउस को ये सारी बात बता दी एंड आई डिड दैट कमर्शियल लाइक एट द डबल रेट एट व्हाट शी वाज सेइंग. सो व्हेन आई शॉट फॉर दैट एड आई गॉट अ मैसेज फ्रॉम हर कि दिस वाज योर लास्ट प्रोजेक्ट विद मी एंड आई एम ब्लॉकिंग यू एंड आज के बाद आई नेवर कॉल यू फॉर द ऑडिशन. एक साल हो गया उस बात को. अभी रिसेंटली लास्ट वीक एक ऑडिशन हो रहा था जहाँ पे देर वॉज अ रिक्वायरमेंट फॉर अ सरदार गाय. सो द प्रोडक्शन हाउस सेड कि आप जाके ऑडिशन दो, बट शी वॉज देयर सो शी डिडंट कॉल मी फॉर द ऑडिशन एंड सबको उसने मैसेज कर दिया. So basically my point of view through this thing is to voice out my concern that casting directors जो इस चीज़ को अपनी personal egos पे ले जाते हैं कि हम इस talent को काम नहीं करने देंगे, हम इसको audition नहीं करने देंगे. That is what I wanted to voice out my concern against, because उसने अपनी ego पे ली उस बात को and she is not calling me for her project, which is fine, but I just really wanted to voice out this concern so that people can get to know that somewhere she is at a mistake and she is doing this thing which should not be done. As a casting director, अगर आप लोगों को काम मिल रहा है वो हमारे घर के मिल रहा है and she is absolutely rude. Everyone says that and she just shouts at people, which is I think against the moral values of any casting director. So this was my concern to say things about her. You are not against any casting director, but जो लोग गलत कर रहे हैं हम उसके खिलाफ हैं. हमने कम से कम ये है सर, थैंक यू सो मच. या सो वी आर नॉट अगेंस्ट एनी कास्टिंग डायरेक्टर, पर्टिकुलर नहीं है कि हम उस बंदे के खिलाफ हैं जो बंदा गलत जानते हैं. सो बीट सेक्शुअल हैरेसमेंट, बीट एनीथिंग. सुना हमने भी था पहले कि ऐसा कुछ हो रहा है, लेकिन फिर हम बिजी होते हैं अपनी लाइफ में, चलो ये काम चल रहा है. दूसरे लोगों ने मुझे बताया, दूसरे गर्ल्स मिली, बॉयज मिले मुझे, यहाँ पे गेज भी बहुत सारे हैं, एक जो केसेज हमारे पास हैं यहाँ पे. सो मैं कोई लीडर भी नहीं हूँ, बट तब हम चुप रहे, चलो अपने काम में हम बिजी हैं. बट अब जिन लोगों ने करेज दिखाया है, जो लोग सामने आ रहे हैं, तो उनका सपोर्ट करना हमारा फर्ज बनता है. हम अपने घर में बैठ के ट्वीट करेंगे या कुछ लिख देंगे या कुछ फेसबुक पर डाल देंगे, वो सपोर्ट नहीं है. हम यहाँ बैठ कर बोलना चाहते हैं यार वी आर विद यू, अगर आपने ये मूव किया आगे तो वी रियली अप्रिशिएट. जी हमारी एक ना यूनियन बनी है 15 दिन पहले, हम उसका ऑप्शन अनाउंसमेंट करेंगे आपको 15 दिन के बाद. हमारे यहाँ पे भारतीय जनता टीवी एंड सिने कामगार संघ के प्रेसिडेंट हैं फूल सिंह जी, जो जिनकी अपनी एसोसिएशन है, ये प्रेसिडेंट हैं उसके. तो हम इनके साथ मिलकर एक अपना एसोसिएशन बना रहे हैं कास्टिंग की, जहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि जो बंदे गलत काम कर रहे हैं उनके शिकंजा कसा जा सके. अब यहाँ पे वही है कि जैसे सब ने मुझे बताया कि कोई भी बंदा है यहाँ पर, वो कोई भी अपना एक कार्ड बना लेगा, वो कास्टिंग डायरेक्टर है, वो कोऑर्डिनेटर है, एंड देयर डूइंग सेक्शुअल हरासमेंट. मेरे पास में बहुत सारे मैसेज हैं, हमारे मेरे ग्रुप है व्हाट्सएप पे जिस पर मैं एडमिन हूँ, ट्विटर ग्रुप हैं, तो वहाँ मिलता रहता है जिसने मुझे ये बोला, तो मैसेज आ रहे हैं यू हैव टू कम्प्रोमाइज कंडीशन है, इसके अंदर कंडीशन अप्लाई, यू हैव टू स्लीप. तो ये अच्छा मूव हुआ शुरू, ये मीटिंग दिस प्रेस मीट इज नॉट फॉर द मी टू, बट यस जो मी टू मूव हुआ है हम उसे सपोर्ट कर रहे हैं, बिकॉज उसके कारण दो लोग सामने आए हैं. और साजिद का केस एग्जैक्टली, हाँ हमने कल गए थे, आज साजिद के खिलाफ प्रोड्यूसर एसोसिएशन ने लिखा है कि वो काम नहीं करेंगे उसके साथ. और मैंने इसके और ज़्यादा जानना है, कल मैं गया था, जो एसोसिएशन बनी है हमारी, तो
उन्होंने भी स्पोर्ट किया है. सो वी आर टेकिंग एक्शन. फिलहाल जो आज साइन हुआ है उसके साथ के साथ काम नहीं करेंगे. तो दे हैव वी हैव अप्रोच फ्यू एक्सपीडिशन जो प्रिंसिपल वाली हैं. तो दे आर टेकिंग एक्शन. सब कुछ है. देखो हम कभी उसके साथ नहीं आए. हम हमारा यहाँ बैठने का मोटिव यही है कि घर बैठ के आप फेसबुक पे डाल दोगे या इंस्टाग्राम पे डाल दोगे हम साथ में हैं. दैट डजंट मेक एनी सेंस. ठीक है सेंस बनती उतनी सेंस नहीं बनती. हम यहाँ बैठे हैं. सेकंडली अगर उसको कल का केस फाइट करना है तो शी विल बी नीडिंग मनी. कुछ भी कहीं बार आने के लिए शी विल बी रिकॉर्डिंग करेज ऑल्सो. क्या हाँ ये लोग बैठे मेरे साथ में आज भारतीय टीवी जनता भारतीय जनता टीवी इन्हें काम कर सकते कभी यहाँ बैठे हुए हैं. जेनेट मैम है जो 20 साल से इंडस्ट्री में है. मेरे को 16 साल हो गए हैं. ये अमानु भाई हैं. विशाल जी हैं. विशाल गुप्ता हैं. ये सब चेहरे हैं कास्टिंग के. उनके ऊपर कभी एग्जाम आया नहीं है ना आएगा क्योंकि ये प्रोफेशनल है. कुछ लोग अच्छा अजय कनौजिया मेरे को सुनने में मिला बट मेरे को ना मैं कल गया था एसोसिएशन में. आई केम टू नो अबाउट दैट बट आई एम सो सॉरी. आई वाज वेरी मच स्ट्रक इन द कास्टिंग. मेरे को कुछ केसेस का पता है बट मुझे वो केस का नहीं पता. सो हमने यहाँ पे जो ये आज प्रेस मीट किया है ये ऐसा नहीं कि ये आज प्रेस मीट हुआ है उसके बाद नहीं होगा. मैंने सबसे बात की है. हमारे जो हिमांशु जी हैं ही इज सपोर्टिंग अस वेरी मच. हम इसी जगह पे सेम वेन्यू पे एक साल में 6 मीटिंग करने वाले हैं. मीन्स फॉर विद इन एवरी 2 मंथ हम एक मीटिंग करेंगे. हमने ये गंदगी क्लीन करनी है. ये गंदगी एक दिन में क्लीन नहीं होने वाली. तो इफ यू विद वेडिंग टाइम सो विद इन एवरी 2 मंथ हम मिलेंगे. विद इन ए मंथ हम एक एसोसिएशन बनाएंगे. थैंक यू सो मच. सो आई वुड लाइक टू इनवाइट जो पूनम का केस हुआ है ये हम सब लोगों के सामने हुआ है. मीन्स हमारे सामने हो गया केस विद इन फ्रंट ऑफ मी इन फ्रंट ऑफ विशाल गुप्ता. और जब इसने मैसेज शेयर किया फेसबुक पे इसके बोलने से पहले मैं बताता हूँ तो देन मैं वो बंदा इसने मैसेज शेयर किया उस बंदे के साथ. मैंने तूने ये किया क्या. इस लड़की ने बोला तू ऐसा कर रहा है ऐसे तूने ये किया क्या. तो उस बंदे ने विद इन 2 मिनट में इसको फोन किया गंदगी निकाली निकाली मैसेज किए. देन उसने इसने फिर पोस्ट किया तो वहाँ से ये नॉलेज हमारे में आया कि ऐसा काम हुआ. Hi, good evening all. Okay, fine. Hi, good evening all. Firstly, I want to say thanks to sir, Dinesh sir for all. And actually, जो सर ने भी बताया आप लोगों को that guy name is. पहला नाम बताओ. I said. Did I say? Okay. Namaskar. Hi, good evening all. My name is Poonam Singh. I'm an actor. I want to say thanks to all firstly and जैसे दिनेश सर ने अभी बताया that guy name is Kamal Malik. मैं यहाँ आई हूँ स्पेशली उन लोगों के बारे में बोलने के लिए जो काफ़ी टाइम से इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं बट इतने बूढ़े हो गए हैं उसके बाद भी उनकी थरक नहीं जाती है. राइट वो जो यंग गर्ल्स आती हैं एक्टर बनने के लिए उनसे बात करते हैं हाई जानू हाई स्वीटार्ट हाउ हाउ यू एंड ऑल. इफ दे डिनाइड दे अब्यूज देम. वाई They have a right to say anything to them? No. You have the recording of the yes, I have a recording. I posted all the chats on my FB page. So I have a complaint. Ki how they can do? Like, वो किसी को क्यों abuse कर सकते हैं? क्यों? क्योंकि वो पुराने actor हैं इसलिए. क्योंकि उन्होंने बहुत काम किया industry में. That's why they can do anything. मेरा बस यही कहना है कि please यार please industry को बदनाम मत करिए. Because of them only हम शायद हर किसी से डरेंगे बात करने से. Simply. शायद मैं आगे किसी से बात भी नहीं करूंगी. इवन मैं उन्हें सर हाय सर हेलो सर बोलती हूँ बट वो मुझे हाय जानू हाय जान मेरी जान कैसी हो. दिस इज़ नॉट द वे टू टॉक टू एनी गर्ल. दिस इज़ द राइट राइट एक्चुअली ही वॉज सेइंग रोज़ गुड मॉर्निंग जानू गुड मॉर्निंग एंड ऑल. तो आई सेड सर बिहेव योर सेल्फ एंड ही सेड जस्ट वर्क ऑफ एंड गेट लॉस्ट. सो आई पोस्टेड ऑन FB. उसके बाद दिनेश सर ने शायद मुझसे कन्फर्म किया कि इज़ दैट यू राइट. तो उन्होंने उसके तुरंत बाद मुझे नॉर्मल मैसेज में बहुत गंदी गंदी गालियाँ लिखी. इवन मैं बोल भी नहीं सकती. मैंने शायद कभी सुनी नहीं होगी वो इतनी गंदी गालियाँ थी. बिल्कुल करनी चाहिए बट मैं ये सोच रही थी कि शायद उन्हें थोड़ी सी भी गिल्टी फील होगी तो दे विल कम टू सॉरी से. लाइक वो शायद से सॉरी बोले मुझे
कि ठीक है मेरे से गलती होगी पूनम, इफ़ यू डोंट लाइक टू से लाइक जानू जान तो ठीक है मैं आगे से नहीं कहूँगा. राइट, दैट्स व्हाई आई पोस्टेड. और मुझे थोड़ी कंसर्न ये भी है कि वो काफ़ी पुराने एक्टर हैं, उन्हें थोड़ी शर्म आ जाए तो अगर मैंने कंप्लेन की तो ऑब्वियसली वो जेल जाएंगे ही जाएंगे. राइट, we will take action against him. Today what happened? सवाल बड़ा उठ गया था कि आप जाग गए यहां. नहीं, वो बड़ा भयंकर सा सवाल है, लेकिन ये जो इंसिडेंट है उसको ज्यादा टाइम नहीं हुआ. Within 2-3 days it happened. See, हर केस को हम लोग FIR तक नहीं लेके जा सकते. हम लोग कुछ चाहते हैं म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे केस सॉर्ट आउट हो जाए. बट अभी चीज बड़ी इसलिए है क्योंकि उन्होंने एक फेक चैट फेसबुक पर डाला. उन्होंने पूनम की एक फेसबुक प्रोफाइल से पिक्चर उठाई, किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप में डाल के उन्होंने चैटिंग शुरू कर दी. पूनम नहीं थी बट पिक्चर पूनम की ही थी और नंबर सेव था पूनम. उस पर कोई डेट नहीं है मेंशन कि किस दिन की चैटिंग है और वो रीसेंट चैट है, वो खुद ही उन्होंने क्रिएट की है. और वो उन्होंने पूनम की इमेज को खराब करने के लिए तो वी आर टेकिंग एक्शन, वी आर प्लानिंग टू टेक एक्शन. बट हम लोग क्या होता है, हम लोग बाहर से आए हैं, हम लोग इन सब चक्रों में पढ़ना नहीं चाहते. हम लोग चाहते हैं कि हमारा काम चलता रहे और कोई हमारे ऊपर उंगली भी ना उठाए. बट अभी जब चीज़ बहुत बढ़ गई है, पानी सर से ऊपर गुजर गया है, तब हम लोगों ने सोचा कि उनके अगेंस्ट एक्शन लेना चाहिए. हम लोग अभी मीडिया में आए हैं, वी आर प्लानिंग फॉर द FIR ऑल्सो. मैं इनको इसका जवाब देता हूँ. हमारी दो गर्ल्स हैं जो